यार आज सुबह सुबह जब मैं आया और मैंने देखा, ये देखें मेरी प्यारी प्यारी सी चिड़ियाँ जो है वो बहुत ही खुश थी और नहा रही थी। और जब मैंने इनके घर में देखा और इन्होंने देखें जी अंडा दिया हुआ है माशाल्लाह से, और ये बहुत ही खुशी की बात है। और ये देखें जी कितना प्यारा छोटा सा अंडा जो है ना हमारी चिड़िया ने दे दिया है। और इनका घर चेक करें, जिस घर को मैंने लगाया था और इन्होंने अपना घोंसला कितने खूबसूरत और कितने प्यारे तरीके से बनाया है। ठीक है, और ये देखें जी इन्होंने अभी तक एक अंडा दिया है और माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत है मेरी चिड़ियाँ, छोटी छोटी सी प्यारी प्यारी सी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें।